गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ द बीएससी थर्ड ईयर क्लासेस. आई विल स्टार्ट टू द अनदर टॉपिक विच आर रिलेटेड टू द अडैप्टेशन. दैट इज द ग्रुप ऑफ द अडैप्टेशन. देर आर द फोर ग्रुप्स इज द टेरेस्ट्रियल, एक्वेटिक, एरियल एंड एर्बोरियल. सो दैट इज द एक्वेटिक अडैप्टेशन इज द टूडेज चैप्टर इज द aquatic adaptation which are related to the BSc third year classes. So that I will going to the start up to the this topic. We are recently I was discussed about to the on the adaptation in the last videos, what is the adaptation and to the what is the process of to the adaptation and what kinds of to the different kinds of adaptation which found into the different habitats, so that to the terrestrial, aquatic, arboreal and aerial, so that to the try to understand about to the what is the adaptation process, is the biological sense in the biological sense to the adaptation is the biological process in which to the organisms to adopt according to the environment, adapt to itself according to the environment, or to the have to the changes for that to the survival to according to the environment. So that to the this is the basic things to the for the modification occurs of the organism for that to the survival according to the environment. So first of all, try to understand about to the what kinds of the adaptation mode which into the aquatic areas, aquatic regions, so that to the numbers of the water bodies which present on the earth, and that's to the have to the lot of the different kinds of the aquatic animals which live in that places, so that to the there are the different mode up to the adaptation. So first of all, what is the aerial adaptation aquatic adaptation. Aquatic adaptation is the adaptation which are found into the water bodies, that's like to the sea, ocean, ponds, woods, lakes, streams, ditches, etc. So in the last videos we are just discussed or mention that is the exclusively example of to the aquatic adaptation is the fishes, and to the secondly is the tortoise, hippopotamus, hippopotamus, that is the whales, etc. So we just go now to the adaptation of to the aquatic aquatic. So in the aquatic adaptation, that is the animals which are belonging and categorized into two categories, just like which indicated into the primary last videos. Primary aquatic animals and to the secondary aquatic animals. Primary aquatic animals is that first primary aquatic animal primary aquatic animal and secondary aquatic animal. Secondary aquatic animals, they are the two categories, two groups of to the for the discussion of to the aquatic adaptation, that is the categorized on the behalf of to the animals. Because the first this is the example of the fishes. Why are to the fishes which are placing in this category? Because that is the primary aquatic animals are those animals which are which are found into the water bodies. Evenly their ancestor also found into the water bodies, ancestor was also found into the water bodies, so that to the this is the
exclusively aquatic animals and have evolved to the more primitive ones. So this is the feces. So primary aquatic animals is the feces, and secondary aquatic animals are those animals which live into the water bodies, but their ancestor which found in also in the terrestrial forms, so that have to the dual nature in the amphibious nature, that is called to the secondary aquatic animals. So there are the two categories which are found, and that's to explain it in this videos. So secondary, that is the turtle, crocodile, hippopotamus, whales, that's these are the also into different categories up to the mammals, cetacea groups, birds as well, and that's to the amphibious groups. Or so that this in this category, that is have to the different groups of the animals which are included into the secondary aquatic animals. तो आज के चैप्टर में हम जो है स्टार्ट किए हैं जो aquatic adaptation, जो कि adaptation के अंतर्गत एक जो है one of the इम्पॉर्टेंट एडाप्टेशन मॉड है. इसके अंतर्गत प्राइमरी एक्वेटिक एनिमल्स आते हैं और सेकेंडरी एक्वेटिक एनिमल्स आते हैं. जैसे प्राइमरी एक्वेटिक एनिमल्स के अंतर्गत मैंने बताया आपको कि उस प्रकार के एनिमल जो कि हमेशा वाटर बॉडीज में ही पाए जाते हैं, और जबकि इनके इंसेस्टर भी हमेशा वाटर बॉडीज में ही पाए गए, और ये प्राइमरी रूप से पाए जाने वाले एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं, जैसा कि फिशेस इसकी सबसे बेस्ट एग्जाम्पल्स होती है. और सेकेंडरी टाइप के जो एक्वेटिक एनिमल्स होते हैं वो वाटर बॉडीज में पाए जाते हैं, बट इनके इंसेस्टर जो होते हैं ना कभी आपके टेरेस्ट्रियल मॉड ऑफ द लाइफ को अडॉप्ट किए थे. तो मतलब दोनों जगह पे ये दिखाई पड़ते हैं, सीन करते हैं. कुछ हमने एग्जांपल्स के रूप में टर्टल, क्रोकोडाइल एंड वेल्स की बात की है, हिप्पोपोटामस की बात होती है. तो इस प्रकार से अलग अलग जो है एनिमल्स आते हैं इस कैटेगरी में. अब हम एडाप्टेशन को समझते हैं. एडाप्टेशन को समझने के लिए हम सबसे पहले कि एडाप्टेशन किस प्रकार से, अगर हमें एक्सप्लेन करना हो कि एडाप्टेशन कैसे एक्सप्लेन करेंगे, किस प्रकार से उसको आइडेंटिफाई करेंगे, किस प्रकार से उसको जो है हम एक्सप्लेनेशन करेंगे, तो वो आधार होता है कि उसकी स्ट्रक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से, फिजियोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, जेनेटिकल मेकअप के फॉर्म में, है ना, एवोल्यूशनरी फॉर्म में, मतलब वो सारी चीज़ों को हम आइडेंटिफाई करेंगे और जो इंक्लूड करेंगे जो कि उसमें दिखाई पड़ते हों या फिर जो है दिखाई पड़ेंगे. तो इसमें जैसे स्ट्रक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू, देयर आर द स्ट्रक्चर्स, फॉर्म्स, बॉडी सेगमेंट्स, बॉडी प्रॉपर बॉडी पार्ट्स, एंड देयर आर द फिजियोलॉजी, डाइजेस्टिव सिस्टम, एक्सक्रेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, नर्वस सिस्टम, एंड ऑल द सिस्टम विच आर इंक्लूडेड इन दैट कैटेगरी. सो आफ्टर दैट टू द इन टू द जेनेटिक्स और द जेनेटिकल कंट्रोल ऑफ मॉलिकुलर लेवल, सो दैट टू सो मेनी चेंजेस विच आर अकर्स आफ्टर द एनिमल्स एंड दैट्स टू द हैब इन दिस कैटेगरी. सो तो हम जो है इसको समझने के लिए उन सारे फीचर्स को देखेंगे जिसके आधार पे हम बोलेंगे कि ये एक्वेटिक एडाप्टेशन को अडाप्ट किए हैं, और या एक्वेटिक एडाप्टेशन को अडाप्ट करने के लिए इन सारी फीचर्स में, इनके स्ट्रक्चर में, इनकी फिजियोलॉजी में बदलाव हुआ है. तो कुछ देखते हैं. सबसे पहले हम तो जो फिशेस प्राइमरी सबसे पहले समझते हैं, फिशेस के प्राइमरी एक्वेटिक एनिमल्स को सबसे पहले समझ लेते हैं और उसके आधार पे हम बात करते हैं. तो प्राइमरी एक्वेटिक एनिमल्स के अंतर्गत हम जो है बात करेंगे फिशेस की. फिशेस में बहुत सारे कैरेक्टर्स होते हैं. अब आप जानते हैं कि एवोल्यूशनरी प्रोसेस में हर एनिमल्स जो है उसका विकास हुआ है. द एनिमल्स विच आर गोइंग इनटू द ऑर्गेनिक एवोल्यूशन प्रोसेसेस विच टेक्स टू द टाइम एंड दैट्स टू द हैव मॉडिफिकेशंस चेंजेस इन अकॉर्डिंग टू द एनवायरमेंट फॉर दैट टू द नेसेसरी ऑफ द देयर सर्वाइवल. सो
तो फिशेस में कौन कौन से कैरेक्टर होते हैं? आप फिशेस भी एक यूनिक क्रिएचर है नेचर के द्वारा, क्योंकि उसमें बहुत सारे ऐसे फीचर पाए जाते हैं जो कि किसी अन्य एक्वेटिक एनिमल्स या फिर जो टेरेस्ट्रियल या एरियल और एर्बोरियल एनिमल्स में नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि एक्वेटिक मोड आपको इसने क्या किया है, अडॉप्ट किया है। तो बहुत सारे फीचर्स हैं। सबसे पहला फीचर, जैसे हम कुछ इसके बारे में बताएं, इसके बॉडी फॉर्म्स के बारे में, बॉडी कंटूर के बारे में बात करेंगे, तो इसका पहले साइज और शेप क्या होता है, इसकी बॉडी कैसी होती है, वाटर अगर में रहती है तो वाटर से कैसे जो है अपना कम्बिनेशन करती है, फिर उसके बाद इसमें जो है फिशेस में क्या पाए जाते हैं, स्केल्स पाई जाती हैं, अलग अलग स्केल्स होती हैं, हर एनिमल से स्केल्स रखती हैं, प्रेजेंस ऑफ फिन्स होती है, फिन्स भी पाए जाते हैं, नंबर ऑफ फिन्स होती हैं, पेक्टोरल पेल्विक, मतलब पेयर्ड फिन्स होती है, अनपेयर्ड फिन्स होती हैं, तो पेयर्ड में पेक्टोरल एंड पेल्विक आती है, फिर जो है उसी प्रकार से उसमें बैलेंसिंग मैकेनिज्म है और जो है स्विमिंग मैकेनिज्म है, तो इस हिसाब से ये करती हैं, तो फिन्स के रूप में पाई जाती हैं। फिर इसके बाद जब हम चलेंगे तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की बात करेंगे, तो वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ द रेस्पिरेटरी ऑर्गन इन द फिशेस, दैट इज द गिल्स। तो गिल्स क्या होती है, गैसेस एक्सचेंज की प्रक्रिया होती है, द गैसेस एक्सचेंज इज टेक्स प्लेस इन टू द इन द थ्रू द प्रेजेंस ऑफ द गिल्स, एंड आफ्टर दैट टू द प्रेजेंस ऑफ टू द गैसियस ब्लैडर, मतलब कि एयर ब्लैडर, जिसको स्विम ब्लैडर के नाम से जाना जाता है, एयर ब्लैडर बोलिए चाहे स्विम ब्लैडर बोलिए, ये क्या है, हाइड्रोस्टैटिक इन फंक्शनिंग है, हाइड्रोस्टैटिक करती है और जो है गैसेस को कंटेन करती है, जबकि वह डेप्थ में जब जाती हैं तो वहाँ पे इसका रोल होता है। उसी प्रकार से आगे हम बढ़ेंगे तो लैटरल लाइन सिस्टम की बात करेंगे, तो लैटरल लाइन सिस्टम क्या होता है, लैटरल लाइन सिस्टम में न्यूरोमास सेल होती है, सेंसरी ऑर्गन यहाँ पे होती है, और यहाँ पे सेंसेस का इनकोलेशन की प्रक्रिया में जबकि ऑब्जेक्ट को डिटेक्ट करना है तो थ्रू आउट द बॉडी में ये फैली रहती हैं और जो है इनकोलेशन की प्रक्रिया में को करती हैं इसके माध्यम से। उसी प्रकार से हमने जैसा बताया कि इसके बॉडी पे जो है वो स्किन जो स्केल्स पाई जाती हैं विभिन्न प्रकार के, साइक्लॉयड स्केल होता है, प्लेकॉयड होता है, कॉस्मॉयड होता है, रम्बॉयड होता है, अलग अलग प्रकार की स्केल्स होती हैं। तो ये क्या है, दिस इज जो मैंने विशेषकर आपको बताया, ये जो फीचर्स बताया उसी प्रकार से फिजियोलॉजी में भी अलग अलग है। तो जितने भी फीचर्स, ऑल द फीचर्स विच आर एक्सप्लेनिंग बाय मी इन दैट टाइम, सो दैट दिस इज द स्पेशल स्पेशल अपीयरेंसेज, स्पेशल एडॉप्टेशन फॉर दैट टू द लीव इन टू द वाटर, मतलब वाटर में अगर इसको रहना है, अडॉप्ट करना है, तो ये सारे फीचर को उसने अडॉप्ट किया और जो है सर्वाइव गई, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट विच आर द नेचुरल नेचुरल सिलेक्शन थियरी विच इज गिवन बाय द डार्विनिज्म, सो दैट टू द ऑल द हुज द ऑर्गेनिज्म विच आर अडॉप्टेड टू द स्पेसिफिक जियोग्राफिक एरिया इन अकॉर्डिंग टू द एनवायरमेंट, सो दैट इज द लॉट ऑफ द चेंजेस इन टू द बॉडी सेगमेंट प्रॉपर बॉडी फिजियोलॉजी एंड दैट्स टू द हैव टू द दैट लाइक टू द फीचर्स वी आर जस्ट डिस्कस अबाउट टू द यू, सो दैट we are first of all one by one goes to the their description. First is the what is the body structure and the body contour up to the fishes for that to the water aquatic bodies. To pehla hum features character ko lete hain, that is the first characters or the modifications for that to the their survival in the aquatic regions for the fishes. To yahan pe lete hain, to pehli baat karte hain ki iska body structure kaisa hai, body contour boli bhi bolte हैं, बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है और उसके आधार पे हम ये करेंगे, तो कंटूर भी बोला जाता है अब ये क्या होगी, फिशेस कैसी होती हैं, अगर वाटर में रहना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, वाटर के हिसाब से, क्योंकि वाटर क्या होती है, स्विम करती है, वाटर जो है स्ट्रीमिंग प्रोसेस करती है, या फिर उसमें अगर ये ट्रैवल करेगी, मूवमेंट करेगी, तो उसके लिए उसके अकॉर्डिंग में इसको जो है उसकी बॉडी होनी चाहिए। तो यहाँ पे इसकी जो बॉडी होती है वो स्ट्रीम लाइन बॉडी होती है, स्ट्रीम लाइन बॉडी या स्पिंडल शेप बॉडी होती है, स्ट्रीम लाइन, स्ट्रीम लाइन बॉडी और स्पिंडल शेप्ड बॉडी होती है।
स्पिंडल, सेव्ड बॉडी कह सकते हैं हम, सेव्ड बॉडीज होती है पहले। अब इसका काम क्या है, बॉडी क्या है, स्ट्रीम, स्ट्रीमिंग प्रोसेस है स्पिंडल। इसका जो हेड रीजन है, जो हेड होता है वो क्या होता है, फ्लैटेंड होता है। फ्लैटेंड होगा तो वाटर में रहने के लिए, वाटर में जो है, या फिर यू कह सकते हैं कंप्रेस्ड, कंप्रेस्ड होता है। क्यों कंप्रेस्ड हुआ, अब यही एडाप्टेशन है। अब स्पिंडल सेप्ड या फिर स्ट्रीमलाइन बॉडी हो, क्योंकि हेड जो है कंप्रेस्ड है, कंप्रेस्ड होगा तो वाटर मिस्ट लोकोमोशन या जो फ्लोट करती है ये, वो बहुत आसानी से कर पाएगी। उसी के उसी प्रोसेस से जुड़ा एक चीज़ और भी है कि ये जो इसका स्नट होता है वो कॉनिकल होगा। जो स्नट एरिया, मतलब जो नोज का एरिया है, स्नट जो है वो क्या होगा, कॉनिकल होगा, सब कॉनिकल फॉर्म में होगा, कॉन्सेप्ट होगा। तो इस प्रकार से इसकी जो बॉडी फीचर बोलिए, बॉडी कंटूर बोलिए, इस प्रकार का होता है। अब इसके बाद जो हमने अलग अलग फीचर बताया, तो हम चलते हैं प्रेजेंस ऑफ फिन्स की तरफ। सेकेंडली देखते हैं प्रेजेंस ऑफ फिन्स। फिन्स की बात करते हैं हम, प्रेजेंस ऑफ फिन्स। अब फिन्स इज द स्पेशल स्ट्रक्चर फॉर द फिशेस। फिशेस के लिए जो फिन्स होती है वो स्पेशल फीचर्स होती है, क्योंकि इसमें क्या होता है, जैसे ये वर्टिब्रेट एनिमल्स है, और वर्टिब्रेट में जो है यहाँ पे फॉर लिम्स एंड टू हैंड लिम्स पाए जाएंगे, लेकिन ये मॉडिफाइड हो चुकी है इसके क्या, फिन्स में। और फिन्स में जो वर्ड मॉडिफाइड हो गई, तो इसमें कितने प्रकार के फिन्स पाए जाते हैं हम आपको बताते हैं। पेयर्ड फिन और अनपेयर्ड फिन होती हैं, पेयर्ड फिन्स एंड अनपेयर्ड फिन्स पाई जाती है, अनपेयर्ड फिन्स पाई जाती हैं। अब ये क्या होती है, अब पूरी बॉडी को देखेंगे, वी आर जस्ट सी द बॉडी अप टू द फिशेस, वेयर आर द पेयर्ड अनपेयर्ड फिन्स इज द प्रेजेंट। सो पेक्टोरल फिन्स इन द, तो पेक्टोरल फिन्स जो होती है वो पेयर्ड होती है, और इसी प्रकार से जो डॉर्सल फिन होगी वो पेयर्ड होती है। तो सॉरी, पेक्टोरल एंड पेल्विक फिन्स जो पीछे की तरफ होती है पेल्विस, वो पेयर्ड होती है। उसके बाद जो है काउडल फिन्स होती है, एनल फिन्स होती है, और जो है डॉर्सल फिन्स होती है वो अनपेयर्ड फिन्स होती हैं। अब आप समझ सकते हैं ये जो फिन्स होगी इनका क्या रोल होगा, ये क्या करती होंगी। तो हम आपको बताएं, पेक्टोरल और जो डॉर्सल फिन होती हैं, पेक्टो, जैसे हमने पेयर्ड फिन्स की बात की तो हमने पहले लिख देते हैं आपको पेक्टोरल एंड पेल्विस फिन्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, वो पेयर्ड होती हैं। इसके अलावा जो भी पाई जाती हैं आप समझें, डॉर्सल, वेंट्रल, काउडल, जो भी है फिन्स वो क्या होती हैं, अनपेयर्ड होती हैं। अब ये क्या होंगी, इनके माध्यम से अब वाटर बॉडीज में पाई जाती हैं, विच आर फाउंड इन टू द वाटर बॉडीज, तो वहाँ पे इनका क्या रोल होगा। अब आप समझ सकते हैं लोकोमोशन में, लोकोमोशन में इसका रोल है, क्योंकि अगर और हायर एनिमल्स में देखेंगे तो उसमें लिम्स पाए जाते हैं, बाइपेडलिटी होती है किसी में वो चारों लिम्स से का इस्तेमाल करते हैं, तो लिम्स तो होना चाहिए। तो वो कन्वर्ट हो चुकी है, मॉडिफाइड इनटू द फिन्स इन द फिशेस, सो दैट टू द वर्क इनटू द लोकोमोशन व्हेन द वाटर करेंट्स आर द स्ट्रीमिंग प्रोसेस विच आर गोइंग ऑन आर द इन अगेंस्ट टू द, तो वाटर में अपने आप को रन करती हैं, लोकोमोशन में जाती हैं, तो इसके द्वारा। तो हम आपको बताएं, ये जो पेक्टोरल फिन होती है और डॉर्सल फिन होती है, ये इसको क्या करती है, बैलेंस करती है, बैलेंसिंग एक्ट करती है, या स्टेबलाइजर्स करती है, स्टेबलाइजर्स फॉर्म में होती है पूरे बॉडी में, वाटर में इसको बैलेंस बना के रखती है। और जो और सब फिन्स होती हैं वो लोकोमोशन की प्रक्रिया में जो है, जैसे अगर हम काउडल की बात करें तो पुश फॉरवर्ड करती है, पुश फॉरवर्ड,
पुश करती है फॉरवर्ड, मतलब आगे बढ़ाने का काम करती हैं। तो इस प्रकार से आपने देखा क्या कि अलग अलग जो फिन्स हैं उनका अलग अलग क्या है, रोल है, और उन अलग अलग रोल में क्या है, वो अपने बॉडी सेगमेंट को, अपने बॉडी को क्या करती हैं, वाटर में जब मूवमेंट की प्रक्रिया करती हैं तो वो अपने आप को बैलेंस करती हैं, पुश फॉरवर्ड करती हैं, कंट्रोल में रखती हैं। तो इस प्रकार से फिन्स का ये रोल है, ये एक वन ऑफ द मॉडिफिकेशन है। नेक्स्ट चलते हैं, अगला देखते हैं, हम बात करते हैं कि रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की। नेक्स्ट देख लेते हैं रेस्पिरेटरी ऑर्गन। रेस्पिरेटरी ऑर्गन की बात करते हैं तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन, अब वर्टिब्रेट एनिमल्स में फिशेस जो होती है वर्टिब्रेट एनिमल्स है, और वर्टिब्रेट एनिमल्स में जो है क्या कहते हैं, रेस्पिरेशन के लिए एक विशेष प्रकार का फीचर पाया जाता है इसमें। अब रेस्पिरेशन के लिए तो अगर अब इनवर्टिब्रेट से वर्टिब्रेट की तरफ चलेंगे तो बहुत सारे मॉडिफिकेशंस होते हुए होते हैं, लेकिन वर्टिब्रेट एनिमल्स में खासकर मोस्टली जो एनिमल्स होते हैं वो लंग्स को कंटेन करते हैं और उनके माध्यम से गैसेस एक्सचेंज की प्रक्रिया होती है, जबकि जो फिशेज होती हैं वहाँ पर गिल्स पाई जाती हैं। तो यहाँ पर हम इंडिकेट करेंगे गिल्स को, और गिल्स क्या होती है, इसका प्राइमरली रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होता है जिसके माध्यम से ये गैसेस एक्सचेंज की प्रक्रिया करता है। तो फिश जो होती है वो उसमें गिल्स होती है, गिल पोर्स होते हैं, और वहीं से वाटर जो होता है, वाटर इसकी बॉडी में जो H2O, जैसे आप सोचते होंगे कि ये ऑक्सीजन कहाँ से लेता है, तो ये H2O के रूप में, जो वाटर के रूप में इस गिल्स के माध्यम से बॉडी सेगमेंट में जब जाता है तो ये जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है इसको कंटेन करती है, और उसी प्रकार से जब अपनी रेस्पिरेटरी जो मेटाबॉलिक प्रोसेसेस है उसमें ये पार्टिसिपेट करती है, और आफ्टर द मेटाबॉलिज्म जो है एक्सपायरेशन की प्रक्रिया में CO2 को उसी रास्ते से निकालती है। तो ये जो है रेस्पिरेटरी मैकेनिज्म है, जबकि आप हायर फॉर्म्स में देखेंगे वो एम्फीबियंस, एबीज, रेप्टिलियंस और जो मैमल्स हैं उसमें लंग्स पाया जाता है, लंग्स के माध्यम से लंग वेंटिलेशन होता है, गैसेस एक्सचेंज की प्रक्रिया होती है और प्रोसेसेस होता है। तो गिल्स के रूप में, गिल्स जो होता है वो प्राइमरली ऑर्गन्स है गिल्स फिशेस के अंतर्गत, इसलिए इसको रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स बोला जाता है, जहाँ पे ये मदद करता है। अब नेक्स्ट चलते हैं, हम बात करते हैं नेक्स्ट की, देख लेते हैं एयर ब्लैडर की। एयर ब्लैडर, अब देखिए ये सब जो चीज़ें हैं वो यूनिक हैं और वो खासकर फिश में ही पाई जाती हैं। एयर ब्लैडर, इसको स्विम ब्लैडर भी बोलते हैं, स्विम। अब आप देखिए इसका नाम स्विम ब्लैडर है, स्विमिंग करना मतलब एट द टाइम ऑफ द स्विमिंग या ड्यूरिंग द स्विमिंग, दैट इज द ब्लैडर विच आर वर्क्ड। तो ये हाइड्रोस्टैटिक इन फंक्शनिंग होती है, हाइड्रो स्टैटिक फंक्शनिंग करती हैं, हाइड्रोस्टैटिक इन फंक्शनिंग। तो हाइड्रोस्टैटिक का मतलब ये जो है हाइड्रोस्टैटिक जो गैसेस होती हैं, ये जो एयर ब्लैडर बोलिए तो एयर का मतलब जो गैसेस हैं, जो गैसेस हैं वहाँ पे इसको कंटेन करती है, ये कंटेन करती है, इसको हमने कहा स्विम ब्लैडर बोलते हैं। तो एट द टाइम ऑफ द स्विमिंग अगर ये डेप्थ में जाती है, डेप्थ रीजन में जाती है, डेप्थ में गई तो डेप्थ रीजन में ये क्या होगा, वहाँ पे उस रीजन में इस हाइड्रोस्टैटिक फंक्शनिंग के माध्यम से, ये जो गैस के माध्यम से अपने आप को वहाँ पे मेंटेन करती है, अपने आप को वहाँ से जो है एबल टू मेंटेन देमसेल्व टू द पर्टिकुलर डेप्थ। तो डेप्थ में अब गहराई में जाने के लिए इसका यहाँ पे इस्तेमाल करती है। तो ये किस में पाई जाएगी, अब आप समझ सकते हैं कि जस्ट यू थिंक अबाउट व्हाट आर द ऑल द फिशेस विच हैव टू द स्विम ब्लैडर, क्या सभी फिशेज में स्विम ब्लैडर पाया जाता है, तो हम कहेंगे नहीं, स्विम ब्लैडर हर प्रकार की फिशेज में नहीं पाया जाता। ये टिलियोस्टोमी या टिलियोस्ट जो होती हैं, टिलियोस्ट क्या होता है,
अब जो फिशेस की जो कैटेगरी है क्लासिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ द क्लासिफिकेशन इन द फिशेस विच आर क्लासिफाइड इन टू द सेवन कैटेगरीज फर्स्ट थ्री कैटेगरीज विच आर गोइंग इन टू द एक्सटिंक्ट एंड टू द आफ्टर फोर इज द अलाइव इन द लिविंग इन मैनर सो तो यहाँ पे जो है चार जो ग्रुप हैं चार कैटेगरी है वो अलाइव है तीन जो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं और उसके तो इसमें भी दो कैटेगरी के अंतर्गत ये सब आती हैं एक को बोला जाता है कार्टिलेजिनस फिशेस और बोनी फिशेस कार्टिलेजिनस और बोनी फिशेस बोला जाता है और वो जो है ऑस्टेक्थाइज और कॉन्ड्रेक्थाइज कॉन्ड्रेक्थाइज इज द कार्टिलेजिनस फिशेस ऑस्टेक्थाइज में बोनी फिशेस तो उसमें जो है चार अलग अलग जो है ग्रुप की फिशेस पाई जाती हैं वहाँ पर वो फिशेस जो होती हैं जैसे हम कहें तो वो जुड़ी रहती हैं अलग अलग ग्रुप से तो उसमें कुछ मेराइन होती हैं कुछ फ्रेश वाटर फिशेज होती हैं तो अब जैसे एलेस्मोब्रेंकाई है होलोसिफिलाई है डिप्नोई है और टिलोस्टोमी है तो चार हमने नाम लिया क्या क्या चार देखिए नाम क्या है एलेस्मोब्रेंकाई एलेस्मोब्रेंकाई होलोसिफिलाई सिफिलाई एलेस्मोब्रेंकाई होलोसिफिलाई डिप्नोई डिप्नोई एंड टिलियोस्टोमी अब देखें ये चार जो ग्रुप हैं क्लासिफिकेशन के अंतर्गत फिशेस के जो फिशेस के ये चार ही जो है लिविंग है ठीक है ये चार ही क्या है लिविंग है और इन्हीं में पूरी कैटेगरी है एक्वेट फ्रेश वाटर और क्या कहते हैं मेराइन की ये कॉन्डक्थाइज भी होती हैं ऑस्टेक्थाइज होती हैं तो ये जो है कॉन्डक्थाइज है और ये टिलोस्टोमी या डिप्नोई जो ये टिलोस्टोमी खासकर जो है मोस्टली वो क्या होता है बोनी फिशेस होता है तो यहाँ पे जो टिलोस्टोमी जो ग्रुप है इसमें बहुत सारे ब्रांच सब क्लासेज और कह सकते हैं ऑर्डर होते हैं अबाउट टू द 18 ऑर्डर्स एंड ऑल द पर्टिकुलरली मेराइन फिशेज विच फाउंड इन दिस कैटेगरी तो सबसे ज़्यादा इसी कैटेगरी में पाई जाती हैं और जो फेमस क्या कहते हैं कि फिशेज होती हैं वो सबसे ज़्यादा इसी कैटेगरी में से बिलोंग करती हैं तो उसमें हाइड्रोस्टैटिक इन नेचर के जो है एयर ब्लैडर और स्विम ब्लैडर पाया जाता है जिसका रोल आपके कहाँ पे जबकि वो डेप्थ में जो फिशेस जाती हैं तो वहाँ पे डेप्थ में इसको अलाइव या फिर इसको बॉडी को मेंटेन करने के लिए सर्वाइव करने के लिए यहाँ पे स्विम ब्लैडर रोल प्ले करता है तो इसके हिसाब से आप समझ सकते हैं कि क्या इसका वहाँ पे रोल है नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेसेस है आपका वहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं लैटरल लाइन सिस्टम लैटरल लाइन सिस्टम लैटरल लाइन सिस्टम सबसे एक और महत्वपूर्ण सिस्टम अराइज हो रहा है यहाँ पे ड्यूरिंग टू द अडॉप्टेशन या फिर द फिशेज विच अडॉप्टेड टू द लैटरल लाइन सिस्टम दिस सिस्टम विच आर नॉट फाउंड इन टू द अनदर एनिमल ये दूसरे एनिमल्स में नहीं पाया जाता है क्यों इसे इसका स्पेसिफिक फीचर है लैटरल लाइन सिस्टम फिशेस की जो मिडल ऑफ द फिश बॉडी होती है वहां से न्यूरोमास्ट सेल होती है न्यूरोमास्ट सेल होती है ये जो न्यूरोमास्ट सेल होती है ये लैटरल लाइन सिस्टम जो बनाती है थ्रू आउट द बॉडी पे जो है फैली रहती है और इनकोलेशन प्रोसेस में जब फिशेस इनकोलेट करती है वहाँ पर जो है ये जो न्यूरोमास्ट सेल होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को या फेंसिंग या डिफेंसिंग मैकेनिज्म में खासकर ऑब्जेक्ट को आइडेंटिफाई करती है या फिर डेप्थ में जा रही है तो वहाँ पर ये इनकोलेशन प्रोसेसेस को जो क्या करती है वहाँ पे इसको जो है
इनकुलेटिंग प्रोसेस को जो है फॉलो करती है, और ये क्या होती है, रियो रिसेप्टर की तरह होती है, रियो रिसेप्टर्स। अब आप थोड़ा समझिए ये क्या है, रियो रिसेप्टर जैसे फोटो रिसेप्टर होते हैं, केमिकल के लिए रिसेप्टर होते हैं, इलेक्ट्रिकल करंट के लिए होती है, ग्रेविटी के लिए होती है ना। अब इसी पर तो जैसे कहते हैं फोटो रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर, रियो रिसेप्टर है ना, तो गैलेनो रिसेप्टर, तो इस प्रकार की क्या ये सेंसिटिव रिसेप्टर मतलब रिसीवर्स होते हैं, और रिसीविंग करने का काम जो है वो नर्वस सिस्टम करती है। तो ये क्या है, नर्वस सिस्टम है, नर्वस सिस्टम के अंदर का न्यूरो मास सेल पाई जाती है। तो जो वर्टिब्रेट एनिमल्स है, खासकर जो फिशेस की बात हम कर रहे हैं, उसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं। तो जो CNS, PNS इसके पार्ट्स होते हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, जो रिसीवर्स हैं, जैसे रिसेप्टर की बात करें, रियो रिसेप्टर है, तो ये जो ऑब्जेक्ट होगा उसको कैसे रिसीव करता होगा, ये न्यूरोमास सेल से, ये क्या करती है, सेंसरी ऑर्गन होती है, सेंसेस होती हैं, उसको रिसीव करती हैं, और रिसीव करके इसके ब्रेन तक पहुंचाते हैं, और फिर वो वहां से रिस्पॉन्स करती है, क्या रिस्पॉन्स देना, वहां से हटना है, दूर जाना है या बचना है, क्या करना है। तो ये सब के सब प्रोसेस जो है वो किसके माध्यम से होंगे, वो हमेशा सेंसरी ऑर्गन्स या फिर क्या है, नर्वस सिस्टम के माध्यम से होंगे। नर्वस सिस्टम विच आर मेड बाय टू द न्यूरॉन्स एंड द न्यूरोग्लियल सेल, द न्यूरॉन इज द फंक्शनल एंड स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ द नर्वस सिस्टम, सो दैट टू दिस इज द न्यूरोमास सेल। तो ये क्या है, न्यूरोमास सेल है जो रियो रिसेप्टर होता है, और मैंने बताया कि इनकोलेशन प्रोसेस में जो है फिशेस की मदद करता है। तो ये एक स्पेसिफिक फीचर है एडॉप्टेशन के लिए। अब हम आगे चलते हैं तो स्किन की बात करेंगे, नेक्स्ट स्किन की बात कर लेते हैं। अब स्किन क्या, फिशेस की जो स्किन होती है उसमें वो एक अलग ही तरीके से होती है, जैसे मैंने कहा कि कोई नेक्ड हो सकती है, कोई किसी पे विशेष प्रकार के फीचर हो सकते हैं, तो वो उनकी जो फीचर है वो वहाँ पे बहुत सारी स्केल्स पाई जाती हैं अलग अलग। मैंने जैसा बताया कि जो फिशेस की जो कैटेगरीज है उस कैटेगरी के अकॉर्डिंग अलग अलग फीचर्स पाए जाते हैं, और उस फीचर्स के हिसाब से उसमें जो है हम कह सकते हैं कि ये जो फीचर्स होते हैं, जैसे एलस्मोब्रैंकाई, होलोसेफेलाइट, डिप्लोई, एंटीलोस्टोमी, ये चारों में अलग अलग स्केल्स पाए जाते हैं। तो कुछ स्केल के हम नाम बताते हैं आपको, साइक्लॉयड स्केल है, प्लेक्वाइड स्केल है, रैम्बॉयड स्केल है, गैनेनवाइड स्केल है, ऐसे स्केल्स होते हैं जो जो आप इंटुगमेंट्स बोलते हैं, दिस इज द इंटुगमेंट ऑफ, तो जो इपिडर्मिस होती है जो फिशेस की स्किन होती है ऊपर की तरफ उसको कवर करती है, वहाँ पे ये डिफरेंट फॉर्म्स में होते हैं, उनके इसके अलग अलग फीचर्स पाए जाते हैं अंतर्गत, जब हम इलेक्ट्रॉनिक मार्कर को इसकी ऑब्जर्वेशन करते हैं उस टाइम में। तो साइक्लॉयड स्केल, प्लेक्वाइड स्केल, रम्बॉयड स्केल, गैनवाइड स्केल, अलग अलग प्रकार की स्केलिंग होती है। तो ये स्किन की जो बात हो रही है, तो ये क्यों हुआ, क्यों अलग अलग फिशेज जो होती है अलग अलग रीजन्स में, अलग अलग वाटर बॉडीज़ में, अलग अलग इन्वायरमेंटल कंडीशंस में पाई जाती हैं, उस कंडीशन के हिसाब से इसमें अलग अलग स्केल्स पाए जाते हैं। तो इस हिसाब से आपने ये समझा। अब हम इसके बाद जो है इसके मसल्स की बात करते हैं, मस्कुलेचर की बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, मस्कुलेचर की बात करेंगे। मस्कुलेचर मतलब मसल्स का अरेंजमेंट, और मसल्स का अरेंजमेंट जो है फिशेज में एक ये भी एक यूनिक प्रोसेस है, बंडल के फॉर्म में इसका मसल्स का अरेंजमेंट होता है, बंडल्स फॉर्म्स ऑफ द मसल्स विच आर, तो ये बंडल्स जो होते हैं वो सेपरेट होते हैं और सेपरेटेड बाय द माइकोमेटा, माइकोमेटा के द्वारा जो है ये
मेटा के द्वारा ये जो बंडल मसल्स की जो बंडल होती है वो क्या कर देती है, सेपरेट कर देते हैं, अलग कर देते हैं। तो इस प्रकार का मस्कुलेचर यहाँ पे फिशेज में पाया जाता है, जो कि ये भी एसेंशियल फीचर्स है। और ये क्या करता है, देयर कंस्ट्रक्शन प्रोड्यूसेस लैटरल अंडुलेशन ऑफ द बॉडी। तो जैसे अगर फिशेज जो है मूवमेंट करती है, अंडुलेट करती है अपने आप को, तो इसी जैसे फ्रिंज होता है ऐसे ऐसे से मस्कुलेट करती है, उसी प्रकार से ये अंडुलेशन की प्रक्रिया में जैसे बोल रहा जा रहा है अंडुलेशन, जो अंडुलेशन प्रोसेसेस है उसको फॉलो करती है, और उसको फॉलो करने के आधार पे ही ये जो है जो फिशेज होती हैं वो इस प्रकार के मस्कुलेचर को अडॉप्ट करती हैं। इसी प्रकार से मैंने कहा कि जब फीचर्स की बात होगी, जो फिशेज होती है वो स्ट्रीमिंग उसी टाइम के माध्यम जैसे जब वाटर जो करंट है वो लेती हैं, और वो लेके जो है अपने भोजन को भी जब ये ट्रैवल करती रहती हैं तभी जो है उसको भी प्राप्त करती हैं। उसी प्रकार से जैसे मैंने कहा न्यूरोब्लास्ट सेल्स होती हैं, इसमें बहुत प्रकार के जो है कुछ जो फिशेज होती हैं वो इलेक्ट्रिकल करंट जनरेट करती हैं, इलेक्ट्रिकल ऑर्गन्स होती हैं, फिर जो है इसमें जो है कुछ ऑफेंस और डिफेंस मैकेनिज्म पाए जाते हैं जो स्पेशल फीचर्स के माध्यम से होती हैं। तो इस प्रकार से, और इसमें माइग्रेशन एक प्रोसेस है, ये भी अडॉप्टेशन का एक अंतर्गत है। माइग्रेशन जो प्रोसेसेस है फिशेस में वो यूनिक माना जाता है, क्योंकि ये फॉर द फूड सर्चिंग एंड स्पेशली फॉर दैट टू द स्पॉनिंग पीरियड, दैट इज गोइंग इन टू द फ्रेश वाटर टू मेराइन, मेराइन टू फ्रेश, आर द फ्रेश वाटर टू मेराइन वाटर एंड मेराइन टू द फ्रेश वाटर, दैट इज अ माइग्रेशन अप टू द एडल्ट और टू द पार्ट अप टू द प्रोडक्ट ऑफ द फिशेज, या तो फिशेज वो या उसका जो जो प्रोजेनी है वो बैक टू द ड्वेलिंग प्लेस वहाँ पे जाता है, और इस हिसाब से माइग्रेशन प्रोसेस को रिप्रेजेंट करता है। तो ये एक वन ऑफ द फीचर्स है फिशेस के अंतर्गत, जो कि उसको एक दूसरे से अलग करता है, या यू कहें कि ये अडाप्टेशन, दिस इज द टाइप्स ऑफ द अडाप्टेशन फीचर विच आर फाउंड इन टू द फाउंड बाय द फिशेस इन द एक्वेटिक मीडियम, सो दैट टू द इन द प्राइमरी एक्वेटिक एनिमल्स द फिशेज अडाप्टेड टू द। और जब फिजियोलॉजी की बात करेंगे तो उसमें टू चैम्बर्ड हर्ट होता है, किडनी की बात करेंगे तो वहाँ पर जो है ये वहाँ पे ऑफियोनेफ्रिक किडनीज पाई जाती हैं। उसी प्रकार से जब हम इसमें एक्सक्रीशन की बात करते हैं तो मोर एक्सटेंसिव, जैसे कह सकते हैं कि इसमें क्या कहते हैं अमोनिया का सेक्रीशन होता है, क्योंकि ये वाटर बॉडीज में पाई जाती है और अमोनिया के लिए एक्सेस अमाउंट में वाटर आवश्यक होता है। दिस इज द नीड फॉर दैट टू द एक्सक्रीशन और टू द नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट्स हो, दैट इज गोइंग ऑन। तो यहाँ से ये आगे की, तो इस प्रकार से आपने देखा कि एक्वेटिक एडाप्टेशन में प्राइमरी, खासकर प्राइमरी एडाप्टेशन में जो फिशेज होती हैं वो किस प्रकार से एडाप्टेशन कर रही हैं। अब हम ये चलते हैं दूसरे प्रोसेसेस की तरफ, जो कि सेकेंडरी एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनका एडाप्टेशन कैसे होता है उसको हम ऑब्जर्व करते हैं, देखते हैं। तो हम जो है एक्वेटिक एडाप्टेशन के अंतर्गत सेकंड देखते हैं। सेकंड क्या है, सेकेंडरी एक्वेटिक एडाप्टेशन को देखते हैं। सेकेंडरी एक्वेटिक एडाप्टेशन को देखते हैं जिसके आधार पे, अब सेकेंडरी एक्वेटिक एडाप्टेशन जैसे मैंने कहा कि टर्टल्स होता है, क्रोकोडाइल होता है, वेल्स होती हैं, और हिप्पोपोटामस होता है, या फिर कुछ अन्य और भी जो है एनिमल्स इस कैटेगरी में आती हैं। ये क्या होता है, सेकेंडरी एक्वेटिक एनिमल्स इज दोज एनिमल्स विच आर लिव इन टू द वाटर बॉडीज बट देयर एंसेस्टर वॉज लिव इन द टेरेस्ट्रियल एज वेल, सो दैट इज द सो दैट वी कॉल्ड टू द एम्फीबियस इन नेचर। दे आर ड्यूरिंग टू द
when they deposited their egg on the land, तो कहने का मतलब होता है सेकेंडरी एक्वेटिक जो एनिमल्स होते हैं वो खासकर वाटर बॉडीज़ में पाए जाते हैं, बट इनके एंसेस्टर जो होते हैं वो लैंड पे पाए जाते थे और इसलिए ये एम्फीबियस इन नेचर हैं। जबकि एक को लेज करना होगा तो वो फिर लैंड पे आते हैं, तो इस प्रकार से इनका नेचर पिक्सियन मतलब कह सकते हैं जो फिशेस के नेचर से थोड़ा सा चेंज होता है क्योंकि ये एम्फीबियस नेचर है। एम्फी मतलब बहुत स्टेट्स में पाए जाते हैं उस, तो जैसे मैमल्स की बात करेंगे सीटीएसी सिरेनिया की बात करेंगे तो आपके एम्फीबियस ग्रुप में, इक्थियोसोरस की बात करेंगे तो कुछ ऐसे जो है अलग अलग जो ग्रुप्स हैं उनमें अलग अलग जो है जो एनिमल्स पाए जाते हैं इस कैटेगरी में रखे गए हैं। अब इसमें शुरुआत करते हैं फिर से वही प्रोसेस कि बॉडी फीचर्स या बॉडी शेप कैसा है, कंटूर इसका कैसा है, तो इसमें देख लेते हैं। इसकी जो बॉडी होगी थोड़ी सी लिटिल बिट डिफरेंट बाय द फिशेस। यहाँ पे इसका बॉडी जो है स्ट्रीमलाइन बॉडी होगी और जो है टेल स्ट्रीमलाइन बॉडी। इसकी बॉडी कैसी होगी? स्ट्रीमलाइन बॉडी होगी और जो टेल जो होगा टेल भी पाया जाएगा और टेल जो होगा वो इनलार्ज्ड होगा और जो लिम्स होता है एक्सटर्नल जो ईयर्स होती है वो डिसअपीयर्ड होती है। तो कुछ ये जो एक्सटर्नली रूप से इनलार्ज्ड जो उसको बोलते हैं वो पाया जाता है। और मैंने जैसा कहा कि इसमें जो ईयर्स होती है वो डिसअपीयर्ड होती है, तो बॉडी कंटूर में जब फर्स्टली आप जब इसको सीन करेंगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ेगा। हम आगे चलते हैं तो शॉर्टनिंग ऑफ द नेक की बात करते हैं। तो नेक जो होगा शॉर्टनिंग ऑफ द नेक, शॉर्टनिंग ऑफ द नेक मतलब एडॉप्टेशन के लिए इसका जो नेक है वो बहुत ही छोटा होता है और अलग अलग कैटेगरी के जो एनिमल्स हैं उसमें क्यों नेक इज़ द शॉर्टेंड एंड हैज़ द लॉस ऑफ द पावर ऑफ मोबिलिटी, मतलब मोमेंट के लिए मोबिलिटी लॉस कर देते हैं, मोबिलिटी लॉस करते हैं, नेक छोटा होता है, नेक इज़ अ शॉर्ट, मोबिलिटी इज लॉस्ड। और जो वेल्स होती है वेल्स में ये सर्विकल जो वर्टिब्री होती है वो कंसोल करती है कंप्रेस मास ऑफ बोन्स के लिए। तो इस प्रकार से अलग अलग जो एनिमल्स जो की कैटेगरी है वहाँ पे सेकेंडरी इक्विटी अडाप्टेशन के लिए वो अलग अलग है। थर्ड फॉर्म थर्ड इस फीचर पे चलते हैं तो देखते हैं कि जो यहाँ पे इंटुगमेंट्स की बात करते हैं, थर्ड इंटीगुमेंट्स, इंटुगेट मतलब बॉडी का जो इपिडर्मिस जो आवरण है वहाँ पे कैसा होता है, क्या स्केल्स पाई जाती हैं। अब यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे स्केल्स नहीं पाई जाती हैं, स्केल्स नहीं होती हैं बल्कि क्या होता है नो स्केल्स, बल्कि क्या होती है नेक्ड होती है, नेक्ड होती है और नेक्ड होगी तो पूरी की पूरी जो बॉडी होगी कह सकते हैं नो स्केल्स नो फीदर्स नो हेयर्स, या फिर देखिए नो स्केल्स नो हेयर्स और एनी काइंड ऑफ द एग्जोस्केलेटन स्केलेटन। अभी क्या है आप समझे थोड़ा, एग्जोस्केलेटन और एंडोस्केलेटन दो चीज़ें होती हैं एनिमल्स में। एंडोस्केलेटन प्रॉपर जो बॉडी और आपके जो बोन्स और कार्टिलेज से बनी हुई जो पूरी आपकी हिंदी में अस्थिमज्जा बोलते हैं जो पूरा का पूरा बॉडी फिर स्ट्रक्चर होता है वो होता है, और एग्जोस्केलेटन के अंतर्गत आपका हेयर्स होती है नेल्स होती है ये सब जो प्रॉपर बॉडी अलग अलग एनिमल्स में पाई जाती है वो होती है। तो वो ऐसा कोई भी देर आर नो इंटुगमेंट्स विच आर सीन जस्ट लाइक टू द स्केल हेयर्स एंड एग्जोस्केलेटन विच मीन दैट टू देयर बॉडी इंटुगमेंट्स इज द टोटली नेक्ड और द स्मूथ, सो दैट इन द इक्थियोसोरस दैट इज द आर्मर इज अब्सेंट एंड द सीटेशियंस एंड द सिरेनियंस एंड द सीटेशियंस द स्वेट ग्लैंड एंड टू द सीबेसियस ग्लैंड अब्सेंट। तो सीटेसी जो ये एक्वेटिक मैमल्स होती है सीटेसी
एक्वेटिका साइरेन, जो ये सिरेनिया होती है, सिरेनियंस जो होती है, सिरेनियंस जो होती हैं वो एम्फीबियंस होती हैं। इनमें क्या होता है, स्वेट ग्लैंड एंड सीबेसियस ग्लैंड एब्सेंट होती है। ये क्या होती है, पूरी तरीके से एब्सेंट होती है। तो अब ये देखिए, जो कैटेगरी बनाई गई है अलग अलग से इंटूगमेंट के लिए, वो सब अलग अलग दिखाई पड़ रहे हैं इस प्रकार से। अब हम लिम्ब की बात करते हैं, तो नेक्स्ट कैटेगरी जो है लिम्ब्स, चौथी कैटेगरी लिम्ब्स। अब जितने भी एनिमल्स इस कैटेगरी में रखे गए हैं सेकेंडरी एक्वेटिक एडाप्टेशन के लिए, फॉर दैट टू द सेकेंडरी एक्वेटिक एडाप्टेशन द लिम्स, तो सबसे पहले एक्वेटिक एम्फीबियंस को समझते हैं। अब एक्वेटिक एम्फीबियंस जो होते हैं वो लिम्स को कंटेन करते हैं और प्रपल्सन की प्रक्रिया करती हैं, उसके माध्यम से लोकोमोशन के टाइम में। तो जो हिंड लिम्स होता है इनका, हिंड लिम्स, वो फोर लिम्स से लार्ज होता है और प्रपल्सन की प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करते हैं। किसमें, एक्वेटिक एम्फीबियंस में, ठीक है। उसी प्रकार से हम आगे अगले जो है एनिमल्स की बात करेंगे, तो जो बर्ड्स, एक्वेटिक बर्ड्स होती है, एम्फीबियंस होती है, वो डिजिट वेव्स फॉर्म में होती है। और जो एक्वेटिक बर्ड्स होती हैं, ध्यान दें, एक्वेटिक बर्ड्स और एम्फीबियंस की बात कर लें, एम्फीबियंस की बात करें तो इसमें क्या होगा, जो वेव्स पाई जाएंगी, वेव्स पाई जाती हैं जिस, ठीक है। और जो सीटेसी, जो सीटेसी हमने बात किया है ये, तो सीटेसी मतलब जो एक्वेटिक मैमल्स हैं, एक्वेटिक मैमल्स जो वेल्स की बात करते हैं, तो वहाँ पे जो ये फॉरलिम्स और ये जो फॉरलिम्स होता है वो मॉडिफाइड होके पैडल्स और फ्लिपर्स में हो जाता है, पैडल और फ्लिपर्स में कन्वर्ट हो जाता है, जिससे कि एक्वेटिक एडाप्टेशन में रहने के लिए ये संभव होता है इनके लिए। इस प्रकार से देखिए, लिम्स में भी अलग अलग कैटेगरी है। उसी प्रकार से ये फिन्स भी इसमें बहुत पाई जाती हैं, और अलग अलग तरीके से अलग अलग एनिमल्स में फिन्स भी पाई जाती हैं। स्केलेटन जो होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है एक्वेटिक इन्वायरमेंट में रहने के लिए। और तो इसके अलावा सेंस ऑर्गन्स पाई जाती हैं, और सेंसेस के लिए प्रॉपर सेंस ऑर्गन्स होती हैं, क्योंकि अलग अलग एनिमल्स होते हैं। तो और इनका जो वर्टिब्री कॉलम है वो वेल डेवलप्ड है, मतलब ये कहें तो कुल मिला के जो इसमें मॉडिफिकेशन होगा वो इसलिए होता है क्योंकि एक्वेटिक रीजन में रहने के लिए ये महत्वपूर्ण हो और इम्पॉर्टेंट रहें, और जो जिसके हिसाब से वो अपने आप को सर्वाइव कर सके। तो फॉर दैट टू द एक्वेटिक एडाप्टेशन द सेकेंडरी एक्वेटिक एनिमल्स विच आर इवॉल्व्ड डिफरेंट काइंड्स ऑफ द मोड अप टू द सर्वाइवल, सो दैट टू द दीज हैव टू द चेंजेज इन टू द डिफरेंट ऑर्गन्स एंड टू द मॉडिफाइड, सो दैट टू द दिस इज द एक्वेटिक एडाप्टेशन एंड दैट इज द सीन इन टू द फिशेज एंड टू द एंड अदर कैटेगरीज ऑफ द सेकेंडरी इन द फॉर्म ऑफ द सेकेंडरी एक्वेटिक एनिमल्स, सो दैट टू द इन दिस टॉपिक वी जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड अबाउट टू द वट इज द कंडीशन सिचुएशन एंड टू द मॉडिफिकेशन ऑफ टू द ऑर्गन्स ऑफ टू द एनिमल्स विच अकॉर्डिंग टू द इन्वायरमेंट, सो दैट टू द एडॉप्टेड एंड टू द सर्वाइव देयर लाइफ। सो दैट्स, थैंक यू।